अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। आज मैं आपको बाजू के ऊपर कफ़ लगाने का तरीका बताऊंगी। ये मैंने बाजू पहले से ही तैयार कर लिया है। इसके ऊपर आप ये देख सकते हैं मैंने बटन भी लगा दिए और ये कम्प्लीटली बाजू तैयार है। तो अब इसी का तरीका मैं आपको दूसरे बाजू पर बताने वाली हूँ। तो चलें फिर व्यूअर्स हम शुरू करते हैं। बाजू ये बहुत ही आसान तरीका है, घबराना नहीं है, बहुत ही आसान तरीका है। फिर जब हम सिलाई शुरू करते हैं तो हमेशा याद रखें कि सिलाई शुरू करने से पहले और सिलाई जब ख़त्म करते हैं तो इसको पक्का ज़रूर किया करें। दबाव में आएगा आधा इंच। ये सिलाई हमने पक्की कर ली है। कफ हमने नीचे रख लिया है, बाजू हमने ऊपर रख लिया है। अब ये छोटे छोटे से हम इसमें प्लेट डालेंगे। बहुत ही आसान तरीका है और बहुत ही प्यारा लग रहा है। मैं इंशाल्लाह आपको नेक्स्ट स्टेप में इसका जो मैंने ट्राउज़र और शर्ट मुकम्मल तैयार की है उसकी मैं फ़ाइनल लुक आपको अगली वीडियो में दिखाऊंगी इंशाल्लाह। अभी मैं आपको सिर्फ बाजू के ऊपर कफ़ लगाने का तरीका बता रही हूँ। ये बिल्कुल ऐसे प्लेट डाल रही हूँ जैसे फ़्रॉक के ऊपर, बेबी फ़्रॉक के ऊपर डालते हैं। सेम वही तरीका है ये। छोटे छोटे गैप पे आपने छोटा छोटा प्लेट डालते जाना है। नीचे वाला कपड़ा आपने इक्वल रखना है। लेवल बिल्कुल सीधा हो। ये हमारा लास्ट प्लेट और आगे से हमारा कपड़ा इक्वल आ गया। सिलाई लाजमी पक्की करनी है। ये मेरे आप देख सकते हैं कि ये मैंने कच्चा कर लिया। अब इसके ऊपर हम पलटा दे देंगे जिसके ऊपर हमने टिकन चिपकाया हुआ है। अब इसी सिलाई के ऊपर हमने इसको सीधा करके सिलाई लगा देनी है। किनारे की सिलाई लगाएंगे। ये हम एक सिलाई में भी लगा सकते हैं और जो नहीं ट्रेन सिलाई में तो उसके लिए स्पेशल ये है कि पहले हम इसको कच्चा करेंगे। कच्चा करने के बाद हम फिर लगाएंगे। किनारे की सिलाई है। कपड़े का लेवल आपने बिल्कुल सीधा करते जाना है और ये जो सिलाई लगाई है सिलाई के ऊपर ही हमारी सिलाई लगेगी। कोशिश करनी है कि सिलाई बिल्कुल सीधी आए और कपड़े का लेवल भी सीधा आए। बड़ा आसान तरीका है, आपने इसको ज़रूर ट्राई करना है। ये हर चीज़ इसकी इक्वल आ गई। वीडियो को शुरू से लेके लास्ट तक ज़रूर देखा करें ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए। ये मैंने किनारे की सिलाई लगा ली है कफ की। अब इसके इधर की सिलाई हम किनारे की लगाएंगे। सिलाई आपने सफाई से लगानी है और ख्याल रहे कि चिकन के ऊपर सिलाई लाजमी आए।
ये हमारा बन गया कफ। अब इसके सेंटर का हमने जो है बटन के लिए बनाना है। ये इसका हाफ बन गया, ये सिलवट आ गई। ये धागे साथ साथ ही आपने काट देने ताकि काम आपका खूबसूरत लगे। अब ये देख सकते हैं आप, ये हमारा बाजू का कफ तैयार हो गया। अब इसके ऊपर हमने बटन लगाने। बटन लगाने के लिए पहले हम चौक के साथ निशान लगाएंगे। 4 बटन हमने लगाने, जैसे इस बाजू पे लगाए हुए हैं। ये आप देख सकते हैं, ये हमारा बाजू तैयार है। अब ये जो बाजू हमने बनाया है इसी के हिसाब से हम निशान लगाएंगे, यूं ऊपर रख के, ताकि गैप में फ़र्क ना आए। ये 4 निशान हमारे आगे, ये आप देख सकते हैं कि इसके बराबर हमने लगा लिया। अब इसके ऊपर हम इस तरीके से बटन लगाएंगे। अब आप ये देख सकते हैं कि हमारे बाजू की फ़ाइनल लुक कैसी आ रही है। उम्मीद है कि आपको ये अच्छी लगी होगी, तरीका आसान लगा होगा, आपको ज़रूर पसंद आई होगी। तो प्लीज़ नेक्स्ट वीडियो के लिए इंतज़ार करें। अल्लाह हाफ़िज़ और